पेड़ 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 पेड़। चलो ये तो पत्थर हटा देंगे ना, मशीन हटा देंगे, कुछ नहीं है वालों को। नहीं यहाँ थोड़ा से गाड़ी निकालो, जाती है। स्पीड में निकालो अपने पास। अब वो पॉइंट जो दिखलाने मैंने जहाँ बताने की क्या गया है, अगर वहाँ पहुँच गए तो बस वही पॉइंट है, उससे आगे ठीक है सर। पत्थर पत्थर है भाई अंकल। ये जो है ना, ये बहुत मुश्किल से ठीक हुआ है, इसको करने में बहुत टाइम लग गया हमको। नहीं नहीं, बस गया है वो, बह के आया है। हाँ, ग्रीन टैक्स का तो कोई नामो निशान नहीं है। रिवर इधर से आ गई है आलू ग्राउंड के। यहाँ भी एक गाड़ी है, ये भी गाड़ी बह के आई है। ये गाड़ी जिसकी हो वो उठाने भी नहीं है। ये देखो, ये भी सब लोकल गाड़ियाँ साइड में खड़ी होंगी ना। हाँ, ये देखो, ये भी बहती है। बह के आई है ये देखो, ये ट्रक। बस का सीट टायर वायर देखो ना कहाँ घुस गए हैं। बस का सीट निकल हाँ, ऐसी तबाही अपने आंखों से तो अभी तक नहीं देखी है मैंने। दिस इज डेंजरस। आलू वालू इनके यहाँ से जो इसमें रहते हों। ये 4 लेन था सर, ये 4 लेन था। लाइक just 2 days before it was a 4 lane. Now can you see this? ये 4 लेन है एक्चुअली, लग रहा है कि कोई नाला है।